अस्सलाम वालेकुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, अगर जनाब आपकी गाड़ी में क्लिक नॉइज़ आ रही है ना, तो ये नहीं है इसका मतलब कि सारे का सारा सस्पेंशन उसका ख़राब है। उसके शाख माउंट ख़राब हो सकते हैं। अब शाख माउंट में बेरिंग जो होते हैं वो ख़राब हो सकते हैं। और जो सबसे अहम पॉइंट है, जो उसका बैलेंस राड होता है, जिसको टार्शन बार भी बोलते हैं, उसके बुश जो है वो जल्द ख़राब होते हैं। तो इधर भी फॉल्ट हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि सारे का सारा सस्पेंशन ही गाड़ी का ख़राब हो।